दुनिया के टॉप 5 सबसे स्मार्ट तोते। आपको कौन सा सबसे ज्यादा पसंद आया? अगर पहला तोता आपको पसंद आया तो कमेंट जरूर करें। अगर दूसरा या तीसरा तोते का टैलेंट आपको मजेदार और कमाल का लगा तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। और अगर चौथा या पांचवा तोता आपको सबसे ज्यादा टैलेंटेड लगा तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब सब कुछ कर दो। आपको सबसे टैलेंटेड और बेस्ट तोता कौन सा लगा? नीचे कमेंट करना ना भूलें। आपका जवाब हमारी अगली वीडियो में दिखाया जा सकता है।